स्प्लेंडर पोरो गाड़ी है भाई। इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है, आवाज़ बहुत ज़्यादा इंजन में से आ रहा है। आखिर प्रॉब्लम है कहाँ, आखिर किस चीज़ का दिक्कत है, कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, वो चीज़ मैं दिखाता हूँ आपको। ठीक है, पहले तो आवाज़ सुनाता हूँ मैं आपको, आवाज़ सुनिए। ठीक है, आवाज़ सुनने के बाद पता लग जाएगा आखिर प्रॉब्लम आवाज़ इंजन में से क्रिएट कहाँ से कर रहा है, क्या दिक्कत है क्या नहीं है, वो चीज़ मैं दिखाता हूँ आपको। तो ध्यान से आवाज़ सुनना है भाई। आवाज़ देख रहे हो, कितना बुरा आवाज़ है भाई, देख रहे हो। इसको खोलता हूँ, खोलने के बाद मैं दिखाऊंगा आपको, आवाज़ सुनाता हूँ मैं, देखो थोड़ा गौर से सुनना होगा। ठीक है, ये देखो आवाज़, देख रहे हो कितना बुरा आवाज़ है भाई। आखिर प्रॉब्लम कहाँ है, ये प्रॉब्लम है कहाँ। ठीक है, इसको खोलता हूँ। पहले तो सबसे पहले ये टाइमिंग चेन का ये ढक्कन होता है यहाँ पे, ये देख रहे हो। पहले इसको खोलता हूँ, यहाँ से मैं चेक करता हूँ टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज है। छोटू 10 की टी लेके खोलिए उसको, ढक्कन को। ठीक है, खोलता हूँ। खोलने के बाद मैं टाइमिंग चेन में देखता हूँ आखिर प्रॉब्लम कहाँ है भाई, क्यों है प्रॉब्लम। ठीक है, अगर टाइमिंग चेन ख़राब होगा तो टाइमिंग चेन डालने के बाद बिल्कुल मस्त आवाज़ हो जाएगा, वो भी आवाज़ मैं सुनाऊंगा गाड़ी का। अभी आवाज़ सुन लिए आप, ठीक है, वो भी आवाज़ आखिर क्या क्या चेंज करना पड़ेगा, टाइमिंग चेन ख़राब होगा, टाइमिंग चेन किट पूरा डालना पड़ता है या खाली टाइमिंग चेन से ही काम हो जाएगा, वो टोटल चीज़ मैं दिखाऊंगा वीडियो में आपको। ठीक है, ये इसलिए मैं वीडियो चालू किया हूँ। ठीक है, खोल दिया भाई छोटू। खोलने के बाद पेचकस लियो। आखिर प्रॉब्लम क्यों कर रहा था भाई, कहाँ है प्रॉब्लम, मैं वो चीज़ दिखाता हूँ आपको। ध्यान से आपको देखना है, ये देखो टाइमिंग चेंज देख रहे हो। खोलने के बाद भाई सब कुछ हो गया है। अब मैं दिखाता हूँ फिर प्रॉब्लम कहाँ फंसा भाई। ये गाइड देख रहे हो, बिल्कुल ख़त्म है भाई, देख रहे हो, नहीं चलेगा भाई ऐसे में। ठीक है, अब चलाने से मतलब मत रखिए। ठीक है, थोड़ा गाड़ी में आवाज़ आ रहा है, जैसे जब तक बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाता भाई तब तक आता ही नहीं है बाकी गाड़ी को दिखाने के लिए भाई। ठीक है, आपको सबसे पहले क्या करना है भाई, ये चीज़ अगर दिक्कत आता है तो आप पहले चेक करो, कम खर्चा में हो जाएगा भाई। अभी पूरा टाइमिंग चेन किट डालना पड़ेगा, 470 रुपये दाम है। हीरो का गाड़ी है, स्प्लेंडर प्लस गाड़ी है। ठीक है, लोगो लगा हुआ है, मैं दिखाता हूँ आपको। ठीक है, स्प्लेंडर प्लस, ठीक है भाई, हीरो का गाड़ी है, BS4 गाड़ी है, कार्बोरेटर मॉडल है। ठीक है, दिखाता हूँ मैं, कार्बोरेटर मॉडल है भाई, BS6 नहीं है, BS4 है भाई। इसमें होता क्या है भाई, टाइमिंग चेन ख़त्म होगा तो एक तो ये चीज़ घिसेगा, तो इस पर मतलब जो है, ये मैं नया दिखाता हूँ आपको भाई कैसे रहता है। ये देख रहे हो, नया देख रहे हो, ये नया है भाई। ये देखो पुराना है, बिल्कुल घिस गया। इससे क्या होगा भाई, इस पे जो बीच में टाइमिंग चेन का बीच में जो रहता है भाई, उससे क्या होगा, टाइमिंग चेन भी नमरता है भाई। ऐसे नहीं होता है, नमर जाता है। नमरने की वजह से मतलब ये घाट जो कटता है, तब प्लेन होने के बाद और ऑटोमेटिक एक तो टाइमिंग चेन नमर जाता है, ऊपर से मतलब और लूज हो जाता है। लूज होने के चक्कर में मतलब आवाज़ घर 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 का आवाज़ सुनाता है। मैं आवाज़ सुनाया हूँ आपको। ठीक है, आप ध्यान कीजिए कैसे आवाज़ था। उसके बाद मैं फिट करता हूँ। ठीक है, फिट करने के बाद मतलब फिर आवाज़ में सुनाऊंगा आखिर प्रॉब्लम ख़त्म हुआ कि नहीं हुआ भाई, बिल्कुल ओके होगा गाड़ी। ठीक है, और सबसे पहली बात आपको करना क्या है भाई, ये चीज़ मतलब गलती नहीं करो भाई। आप अगर गाड़ी में दिक्कत आता, मोबिल आप टाइम से चेंज कराओ भाई। मोबिल आप टाइम से चेंज कराओ, ओरिजिनल कैस्ट्रोल डालो या हीरो का डालो या गल्फ का डालो, कोई भी कंपनी का मोबिल डाल दो, ओरिजिनल डालो भाई। मिस्त्री को बोल के भाई ओरिजिनल चाहिए हमको, ओरिजिनल डालिए भैया। ठीक है, पैसा जो लग जाए भाई। 430 रुपये 1 लीटर मोबिल का, 900 ml का मतलब 414 रुपया दाम है मेरे ख्याल से। ठीक है, 400 रुपये तक में 900 ml, इसमें 900 ml मोबिल लगता है भाई, 1 लीटर नहीं डालना है, क्योंकि 900 ml लगता है भाई। ठीक है, 1000 सीसी का इंजन है भाई, 900 ml लगता है, 100 सीसी का 900 ml लगता है। ठीक है, आपको ध्यान करना है भाई। ठीक है, उसके बाद मैं साफ़ सफाई करके उसके बाद टाइमिंग चेन में फिट करता हूँ। फिट करने के बाद उसके बाद मैं आवाज़ सुनाऊँगा आपको आखिर प्रॉब्लम कहाँ फंसा। और एक चीज़ मैं और दिखाता हूँ आपको। सबसे पहली बात, ये वाला बोल्ट भाई आप मिस्त्री भाई लोग के लिए वीडियो है भाई। ठीक है, आपको ध्यान करना है यहाँ पे गौर। ठीक है, ये वाला बोल्ट आप अगर खोल रहे दोनों साइड का, तो भाई संभाल के रखो। इससे बड़ा बोल्ट लगा दोगे, होता क्या भाई, यहाँ से मोबिल निकलने लग जाता है। क्यों निकलने लग जाता है, अंदर में कवर टाइप का होता है। बड़ा बोल्ट लगाने के वो उसका छेद का जो कवर ढक्कन होता है अंदर वाला, वो मतलब खत टूट जाता है। टूटने के बाद मतलब वो आर पार हो जाता है सुराख, उसके वजह से मोबिल फेंकने लगता है। कभी भी आप टाइमिंग चेन का मतलब गाड़ी का सर्विसिंग करने के लिए आप गाड़ी खोल रहे हो, ठीक है,
तो उसमें क्या होगा, मतलब जो चेन स्पॉकेट पूरा खोलना पड़ता है साफ़ सफाई के लिए भाई, ठीक है। ये मतलब ढक्कन खोलने के बाद होता क्या है, ये टाइमिंग कवर ढक्कन जो होता है ये वाला, ठीक है। ये ढक्कन खोलने की वजह से, मतलब जैसे ढक्कन खोलेगा वैसे मतलब भाई जैसे बोल्ट खुलेगा वैसे नीचे से मोबिल निकलना शुरू हो जाएगा भाई। आप नया मोबिल डलवाए हो, आप ध्यान से तो मतलब खोलना नहीं भाई, वो तो बंद पैक होता है, ठीक है। इस पर आप ध्यान रखो भाई, ठीक है। गाड़ी आप प्रॉपर काम कर रहे हो, नट बोल्ट तो बिल्कुल प्रॉपर जहाँ लगेगा नट बोल्ट वहाँ लगाओ, ठीक है। दिक्कत नहीं करना। उसके बाद मैं दिखाता हूँ और वीडियो में दिखाऊंगा आपको। गाड़ी को पहले फिट करता हूँ साफ़ सफाई करके, टाइमिंग चैन किट नया डाल के, उसके बाद मैं आवाज़ सुनाता हूँ आखिर प्रॉब्लम ख़त्म हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। इस पर ध्यान रखना है आपको भाई। ये गाड़ी बिल्कुल कंप्लीट कर दिया हूँ मैं वीडियो दिखाना चाहता हूँ आपको, आवाज़ भी सुनाना चाहता हूँ। एक रत्ती बिल्कुल कहीं आवाज़ नहीं है, बिल्कुल मस्त है, मक्खन की तरह आवाज़ हो गया भाई। बिल्कुल थोड़ा टाइपिट आवाज़ कर रहा है हल्का, ठीक है। उसको मिला दूंगा बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा भाई, ठीक है। वैसे टाइमिंग चेन का आवाज़ एक रत्ती नहीं है, कैसे कैसे घरड़ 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 कर रहा था भाई। आप देखो आवाज़, मैं दिखाता हूँ आवाज़ देखो, एकदम मस्त भाई, ठीक है। बिल्कुल ओके।